गाइस, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते ही हैं, सर्दी का मौसम जोरों पर है, ठंड पड़ रही है। इस मौसम में खांसी जुकाम की शिकायत सबको रहती है, तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ खांसी जुकाम के घरेलू इलाज। तो चलिए शुरू करते हैं। शहद और अदरक। अदरक का रस शहद में मिला के पीने से खांसी ठीक हो जाती है। अदरक नेचुरल एंटीबायोटिक होती है। मुलेठी और शहद। शहद में मुलेठी का चूरा मिला के खाने से जमी हुई बलगम निकल जाती है। काली मिर्च और शहद। काली मिर्च पिसी हुई शहद में मिलाकर खाने से भी खांसी में आराम मिलता है। तुलसी। तुलसी की 4-5 पत्तियां खाली पेट चबाने से जुकाम ठीक हो जाता है। हल्दी। हल्दी दूध में मिलाकर पीने से भी जुकाम और खांसी दूर होता है और गले की खराश में भी आराम मिलता है। छोटी इलायची। कहने को तो छोटी है बट काम बड़े बड़े करती है। चाय में डालो तो चाय का स्वाद बढ़ा देती है और सूंघो तो जुकाम दूर कर देती है। होप आपको मेरी यह जानकारी पसंद आई होगी और होप आपका सर्दी की वजह से जुकाम और खांसी ठीक हो जाएगा। ऐसी ही ज़रूरी जानकारी के लिए हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।